ये मंकी डंपर में बैठकर कहाँ घूम रहा है भाई। और ये क्या हो रहा है? सोफे पे कौन कौन बैठे हैं? ओहो, सेंटर टेबल भी। ओहो, बेबी के अम्मा बाबा पापा मम्मी सब बैठ गए आज तो सोफे पे। और ये मंकी को तो देखो, यहाँ पे बहुत मजा आ रहा है इसको डंपर में। अरे भाई डंपर से उतरो, चलो सबको डांस करके दिखाओ। बहुत अच्छा डांस करते हो ना तुम। अभी तुम्हारा डांस देखता हूँ, तुम कैसा डांस करते हो। तुम तो बहुत बड़े उस्ताद हो, पहले यहाँ बैठ के तो दिखाओ सबको। वाह, तुम तो बहुत खूबसूरत लग रहे हो यहाँ पर। देखो तो सही, दोनों के साथ में मंकी भी यहाँ पर सेंटर टेबल पर बैठ गया। अरे ये तो उछल कर चढ़ जाता है भाई। चलो अब तुम ऐसे करो, डांस करके दिखाओ पहले। चलो दिखाओ। अरे भाई दूर से करो, यहाँ से करो। देखो देखो इसकी शैतानी देखो, कितना शैतान हो गया है। देखो उल्टा भी चलता है। अब देखो, अब इसकी एक्टिंग देखना, कितना बड़ा नाटकबाज है ये देखो बनाना लेके हाथ में बहुत उछल रहा है, बेबी की तरफ आ रहा है। देखो देखो पीछे हट गया वापस। अब इसकी एक्टिंग दिखाता हूँ तुमको। अब ये चुपचाप गिर जाएगा कि अब यहाँ पर चुपचाप बैठ जाओ। चलो तुम यहाँ सोफे पे आराम से बैठो, ठीक है। ये देखो कौन आ गया। अरे भाई कौन हो तुम? अरे तुम तो बहुत बड़े डॉगी हो। कहाँ जा रहे हो भाई? यहाँ से चलो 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 भाई, तुम तो बहुत खूबसूरत हो। देखो इसके कान देखो, ऊपर कर दूं? अरे ऊपर नहीं होते, नीचे होते हैं भाई। और ये देखना, इस कान में तो कुछ दिक्कत लग रही है मुझे। कोई दिक्कत नहीं है। और इसकी पूंछ, अरे डॉगी की पूंछ तो ऊपर होती है, इसकी नीचे होती है। इसकी ऊपर कैसे हो गई भाई? अरे भाई नीचे करो अपनी पूंछ को, नीचे करो भाई। अरे भाई तुम्हारी तो पूंछ ही नीचे नहीं हो रही। अरे यार ये तो बहुत खतरनाक लग रहा है मुझे। ओहो, अरे चलो तुम डंपर में बैठकर अपने घर जाओ, बहुत देर हो गई तुम्हें यहाँ मस्ती करते हुए। चलो डंपर में बैठ कर जाओ, जाओ जाओ जाओ। बहुत शैतानी करते हो ना। चलो मैं भी चलता हूँ, तुम यहाँ पे बहुत मस्ती करते हो।